हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरा आदाब, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज मैंने अपने बर्ड्स के लिए टॉयज़ मंगवाए थे जो कि मेरे पास आ चुके हैं, जिसमें बॉल है, लैडर है, स्विंग है, स्मॉल स्विंग है। ये देखिए, मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, जिसे मैं अपने बर्ड्स के केज में लगाने जा रहा हूँ। फिर लगाकर मैं आपको दिखाता हूँ। तो मैंने बर्ड्स के केज में टॉयज़ लगा दिए हैं। आप सब लोग बताएं कमेंट करके कि टॉयज़ कैसे लग रहे हैं और सही लगे हैं या नहीं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।